Good afternoon, students. My name is Vishal Singh, and in this short video, we are going to discuss the history questions of the 2021 prelims question paper. All right. Now, a few things to know about the 2021 paper in advance and the trends that we can analyze from the kinds of questions that the UPSC has been asking. See, there are about 20 to 22 questions that have been asked from history this year. Now, why this gap 20 or 22? Because it would depend on how you categorize those questions. If you are taking a broad-based approach, considering the questions liberally, then some questions may be considered to be related to history, although they are from geography or maybe some polity or economy, etc. For example, there was a question about constitutional form of government. Now, those of you who have read world history are going to be aware about the values of constitutionalism, what it stands for, and would have found it easier to answer that kind of question. There was another question that I can think of from geography about the Indus River and its various tributaries, right? So if you are aware about the pre and proto history of India, the Indus Valley civilization, the Vedic civilization, then we are going to be covering all of these things, the Indus, its tributaries, the geographical context in which these cultures, communities, and civilizations flourished in that discussion. So you will be made aware of that. And this brings me to another feature of the kind of questions that have been asked, that these are not unidisciplinary questions, these are interdisciplinary questions. Right, which means that questions have been framed by merging the knowledge, the merging the content of various subjects. तो उसमें आपको थोड़ा सा history का ज्ञान भी डालने को मिलेगा, थोड़ा सा geography का, थोड़ा economy का, थोड़ा polity का, etc. ऐसा नहीं है कि सारे question straight forward आप neatly compartmentalize कर पाएंगे कि हाँ ये केवल history से ही related है या फिर ये केवल polity से ही related है. History में भी कुछ questions आपको देखने के लिए ऐसे मिलेंगे जो कि recently करंट अफेयर्स में काफी पॉपुलर रहे हैं. सो इन द पास्ट वन ईयर, वन एंड अ हाफ ईयर, ऐसी टॉपिक्स जो कि आपको न्यूज़पेपर्स में बार बार रिपीट होते हुए मिलेंगे, वो आपको देखने के लिए मिल रहे हैं. अच्छा, तीसरा आप ट्रेंड ये देखेंगे दैट दिस टाइम अराउंड स्टूडेंट्स फाउंड हिस्ट्री क्वेश्चंस टू बी डिफिकल्ट, प्राइमरीली बिकॉज द ऑप्शंस वर अरेंज्ड इन सच अ मैनर that many of the answer could not be solved by the process of elimination. All right, that means that elimination was not as effective. In 2021, and this is one of the reasons why we are expecting that this year the cutoff is going to be even lesser than the previous year, right? So maybe 90 ke around cutoff hover kare. And this is true not only for history, but also for other subjects, right? So elimination ke process ke through, kai sawal aise hote the, jisme aapko ek option bhi pata hai, to wo solve ho jayega. Is baar bhi kuch questions aise hain, lekin the number of such questions are lower. Right, so you would require absolute and accurate knowledge for several questions in order to be able to solve them. चौथी चीज हमको ये समझ में आई है कि आप कैसे इंश्योर करें कि आप अगले स्टेज के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं. तो उसमें देर वर टू स्कूल्स ऑफ थॉट विच वर prevailing earlier, right? कि एक स्कूल ऑफ थॉट बोलता था दैट यू शुड बी फोकसिंग ऑन आंसरिंग all the questions. तो अगर 100 questions हैं तो सारे के सारे questions solve करने की कोशिश करिए, and the law of averages is going to favor you. Net marking आपकी ऐसी बनेगी कि that you'll always be in the among the favorables. तो odds are going to be in your favor and you'll be able to clear it.
लेकिन अब की बार हमको ये देखने के लिए मिला है कि जो लोग कामिकाज स्ट्रैटेजी लेके जाते हैं एग्जामिनेशन हॉल में, कि क्वेश्चन चाहे आता है चाहे नहीं आता है तो कम मार्क के उसको कर देना है, लॉ ऑफ एवरेजेस इज गोइंग टू सॉर्ट थिंग्स आउट फॉर अस, ये इस बार नहीं अप्लाई हो रहा है। दैट इज वाई इट इज बेटर टू फोकस ऑन आंसरिंग दोज क्वेश्चंस अबाउट विच यू आर श्योर, क्योंकि कट ऑफ नीचे जा रहा है, इस वजह से दी लॉ ऑफ एवरेजेस इज गोइंग टू फेवर दोज कैंडिडेट्स जिन्होंने कम क्वेश्चंस आंसर किए हैं, बट देयर एक्यूरेसी इज ग्रेटर। सो नाउ दी फोकस और स्ट्रैटेजी शुड बी ऑन इम्प्रूविंग एक्यूरेसी रादर देन क्वांटिटी, राइट? तो ऐसा नहीं है कि केवल उसी का सिलेक्शन होगा जो कि 100 में से 95 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आ रहा है। चांसेस आर दैट नेगेटिव मार्किंग हो सकता है उसके कैंडिडेचर को उस साल थ्रेटन कर सकती है। ऑलराइट, सो दीज आर अ फ्यू ऑफ द ट्रेंड्स दैट वी हैव बीन नोटिसिंग। अच्छा, एक चीज हमको और देखने के लिए मिली है दैट हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस हैं नाउ दे आर एंटरिंग इन टू द टेरिटरी ऑफ ऑप्शनल लेवल क्वेश्चंस, तो द अमाउंट ऑफ स्पेसिफिसिटी हैज इंक्रीज्ड, राइट? सो द डिफिकल्टी लेवल हैज इंक्रीज्ड सिग्निफिकेंटली। अच्छा, आपको पहले इस तरह के क्वेश्चंस मिलते थे जो जीएस लेवल के, अगर किसी स्टूडेंट ने प्रिपरेशन करी हुई है तो दे वुड बी एबल टू सॉल्व देम इजिली, लेकिन इस बार आउट ऑफ द 20 क्वेश्चंस दैट हैव बीन आस्क्ड, एटलीस्ट देर आर 5 or 6 सच क्वेश्चंस जो कि केवल अगर जीएस की प्रिपरेशन किसी स्टूडेंट ने करी है, आई बिलीव दैट दे शुड नॉट अटेम्प्ट दोज क्वेश्चंस, राइट? बिकॉज चांसेस आर दैट आपका वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। देखिए, यूपीएससी प्रीलिम्स जो होता है, इट शुड नेवर बिकम अ मैटर ऑफ प्राइड फॉर दी कैंडिडेट। उसका केवल एक फोकस होना चाहिए कि हाउ दे कैन मैक्सिमाइज देयर स्कोर, दे कैन इंक्रीज देयर चांसेस ऑफ क्वालिफाइंग, बस केवल और केवल इतना ही कंसिडरेशन होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मैंने इतना टाइम दिया हुआ है, आई एम बेटर प्रिपेयर्ड देन एवरीबडी एल्स, कि अगर मैं केवल 60 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आ रहा हूँ तो दैट वुड नॉट बी अ गुड रिफ्लेक्शन ऑफ द लेवल ऑफ प्रिपरेशन आई हैव। अ गुड रिफ्लेक्शन इज अ गुड स्कोर, ठीक है? अ गुड रिफ्लेक्शन ऑफ योर प्रिपरेशन इज दैट यू आर क्वालिफाइंग फॉर दी नेक्स्ट स्टेज। सो फोकस ऑन इम्प्रूविंग योर इफेक्टिवनेस रादर दैन द अमाउंट ऑफ क्वेश्चन दैट यू आर आंसरिंग, ठीक है? तो ये कुछ चीजें हैं विच वी शुड कीप इन माइंड वाइल एनालाइजिंग दीज क्वेश्चंस। अब एक एक करके ये जो 2022 क्वेश्चंस हैं इनको हम डिस्कस करते हैं। ऑलराइट, तो पहला क्वेश्चन है, विद रेफरेंस टू द 64 योगिनी टेम्पल सिचुएटेड नियर मोरेना, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। स्टेटमेंट 1, इट इज अ सर्कुलर टेम्पल बिल्ट ड्यूरिंग द रेन ऑफ द कच्छपा घाट डायनेस्टी। ठीक है, हो सकता है कि ये स्टेटमेंट आपको नहीं पता हो, इनफैक्ट पूरा स्टेटमेंट ना पता हो। 64 योगिनी टेम्पल इन द लास्ट 1 ईयर 2-3 बार क्वेश्चन पेपर, सॉरी न्यूज़पेपर में आ चुका है। द डिबेट अबाउट द रीडिजाइनिंग ऑफ अ न्यू पार्लियामेंट हैज आल्सो ब्रॉट दिस क्वेश्चन इनटू फोकस, द 64 योगिनी टेम्पल इनटू फोकस। तो करंट अफेयर्स से ये रिलेटेड क्वेश्चन है, राइट? हमको ये पता है कि ये सर्कुलर टेम्पल है, ये हो सकता है ना पता हो कि कच्चप्पा घाट डायनेस्टी के रूलर्स ने बनाया है। ऑल्दो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, कच्चप्पा घाट डायनेस्टी वाज अ राजपूत डायनेस्टी विच रूल्ड ओवर द सेंट्रल इंडिया रीजन, जो मुरैना भीड़ ये वाला रीजन है, यहाँ चंबल वैली वाला रीजन है, यहाँ पे रूल कर रहे थे फ्रॉम अबाउट द 10th टू द 12th सेंचुरीज, राइट? एंड दे वर दी वंस हु बिल्ड दिस 64 योगिनी टेम्पल। दिस इज अ सर्कुलर टेम्पल जहाँ पे सेंटर में एक शिवा का श्राइन है, एंड दी आउटर कोर्टयार्ड इज डिवाइडेड इनटू 64 एंटी चेम्बर्स, और हर एंटी चेम्बर में एक एक देवी का मंदिर बना हुआ है, राइट? सो दिस इज ब्रीफली रफली हाउ द टेम्पल हैज बिन डिजाइंड। अच्छा, यही सेम आपको चीज देखने के लिए मिलती है इंडियन पार्लियामेंट में भी।
राइट तो वो चौथा वाला स्टेटमेंट देखिए, इट्स डिजाइन हैज गिवन राइज टू द पॉपुलर बिलीफ दैट इट वाज द इंस्पिरेशन बिहाइंड द इंडियन पार्लियामेंट. तो ऐसा कहीं पे लिखा नहीं हुआ है कि 64 योगिनी टेम्पल वाज द इंस्पिरेशन बिहाइंड द डिजाइन ऑफ द पार्लियामेंट. ना लटियंस ने, ना बेकर ने कभी ऐसा बोला, ना पार्लियामेंट ऐसा क्लेम करता है, बट इट हैज बिकम अ मैटर ऑफ पॉपुलर बिलीफ बिकॉज ऑफ द सिमिलैरिटीज ऑफ दीज टू styles. So this statement is also correct. So 1 and 4 are correct. अब बाकी दोनों statements जो होते हैं उनको consider करते हैं. Let us look at statement number 3. It was meant to promote the Vaishnav cult. तो यहाँ पे तो देवी की बात हो रही है, 64 योगिनी नाम में ही है, योगिनीज, right? So it would not have anything to do with Vishnu or the Vaishnavite cult. So third statement is wrong, right? अच्छा, अगर आपको ये पता नहीं होता कि ये सर्कुलर टेम्पल है और पार्लियामेंट का डिजाइन इससे मिलता जुलता है, इवन देन यू मे हैव बीन एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, राइट? कैसे सॉल्व कर सकते थे इस क्वेश्चन को? लुक, यू हैव एलिमिनेटेड ऑप्शन नंबर 3, तो बी और डी ये एलिमिनेट. अच्छा, स्टेटमेंट नंबर 1 इज डेफिनेट. अब दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं. इट इज द ओनली सर्कुलर टेंपल बिल्ट इन इंडिया. नाउ जब यहाँ पे ओनली, ऑलवेज, नेवर, इस तरह के एब्सोल्यूट स्टेटमेंट्स आते हैं जो एक्सट्रीम्स को प्रोफेस करते हैं, दीज काइंड ऑफ स्टेटमेंट्स जब आप देखें तो एन अलार्म बेल शुड गो ऑफ इन योर हेड कि ये प्रॉबेबली गलत ही होगा, राइट? सो दिस वाज वन ऑफ दोज रेयर क्वेश्चंस जो कि आप प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन के थ्रू भी सॉल्व कर सकते थे. द करेक्ट आंसर इज सी. ऑलराइट, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. विच वन ऑफ द फॉलोइंग एंशियंट टाउन्स इज वेल नोन फॉर इट्स एलैबोरेट सिस्टम ऑफ वाटर हार्वेस्टिंग एंड मैनेजमेंट बाय बिल्डिंग अ सीरीज ऑफ डैम्स एंड चैनलाइजिंग वाटर इनटू कनेक्टेड रिजर्वोयर्स. ऑप्शंस आर ढोलावीरा, कालीबंगन, राखीगढ़ी एंड रोपड़. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है. ढोलावीरा इज लोकेटेड इन द कच्छ रीजन, कालीबंगन इन राजस्थान, राखीगढ़ी इन हरियाणा एंड रोपड़ इन पंजाब, राइट? आउट ऑफ दीज 4 लोकेशंस, जो कच्छ रीजन वाली साइट है, यहाँ पे कभी भी पानी बहुत ज्यादा क्वांटिटी में नहीं प्रेजेंट था. सो दिस वाज लोकेटेड इन एन एरिड रीजन. इट इज बिलीव्ड दैट बैक व्हेन द हरप्पन सिविलाइजेशन वाज इन अ फ्लरिशिंग स्टेट, कालीबंगन एंड राखीगढ़ी वर ड्रेन्ड बाय द घग्गर हाकरा रिवर सिस्टम. तो यहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं हुआ करती थी. ऑल्दो प्रेजेंट डे दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ एन एरिड रीजन, राइट? पंजाब always had an abundance of water. यहाँ पे पानी की बहुत ज्यादा कमी नहीं थी. ढोलावीरा is the only logical option for this answer because it was located in an extremely arid and water deficient region. All right, so correct answer is A, ढोलावीरा. और ये जो आपको आपकी NCERTs वगैरह हैं, इनमें भी ये information मिल जाएगी. हम अलग अलग यूनिक साइट्स के बारे में भी पढ़ते हैं एंड उनके यूनिक फीचर्स को भी नोट करने की कोशिश करते हैं. एंड ढोलावीरा में वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर्स वाज इट्स सिस्टम ऑफ इंटरकनेक्टेड रिजर्वॉयर्स, डैम्स, टैंक्स एटसेट्रा, और चैनल्स के थ्रू इनको कनेक्ट किया गया था. हाँ, एक और जगह है इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द हरप्पन सिविलाइजेशन विच इज इम्पॉर्टेंट फॉर चैनल इरिगेशन और कनाल इरिगेशन, लेकिन ये हरप्पन साइट नहीं है, हरप्पन आउटपोस्ट था. तो अफगानिस्तान में एक जगह है शोरतोघाई, वहां पर आपको कुछ कनाल इरिगेशन देखने के लिए मिलता है. इसके अलावा पूरे के पूरे हरप्पन सिविलाइजेशन में कहीं भी आपको कनाल इरिगेशन का सिस्टम देखने के लिए नहीं मिलेगा. ऑलराइट, अच्छा, नाउ लेट अस लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन. इन द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द 17th सेंचुरी, in which of the following was there
was or were there factory or factories of the English East India Company located? So this is one of those questions which I would suggest कि अगर आपको नहीं पता है तो छोड़ देना बेहतर होगा. यहाँ पे तुक्का भिड़ाने का नुकसान बहुत ज्यादा हो जाता है. काफी टेक्निकल क्वेश्चन है, काफी स्पेसिफिक क्वेश्चन है और बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, क्योंकि ऑल ऑफ दीज आर कोस्टल साइट्स एंड हमें पता है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रीज यहाँ पे अलग अलग टाइम्स पे लोकेटेड रही हैं. लेकिन हम बात कर रहे हैं एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड की, द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द 7th सेंचुरी, राइट? दैट इज फ्रॉम 1600 टू 1625, राइट? 1600 टू 1625. नाउ हु वाज द फर्स्ट यूरोपियन पावर टू अराइव इन इंडिया एंड एस्टैब्लिश फैक्ट्रीज? ऑब्वियसली द पोर्चुगीज, फॉलोड बाय द ब्रिटिश, राइट? तो ब्रिटिश अराइव्ड इन अराउंड 1608. द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाज फाउंडेड इन 1600. थॉमस रो, विलियम हॉकिंस एटसेट्रा, दे स्टार्टेड अराइविंग फ्रॉम 1608 ऑनवर्ड्स. दे पेटिशंड जहांगीर टू अलाउ देम टू एस्टैब्लिश देयर फैक्ट्री नियर सूरत. पहले जहांगीर ने परमिशन दे दिया, बट द पोर्चुगीज इम्प्रेस्ड अपॉन हिम टू विदड्रॉ दिस पोजिशन. तो उस परमिशन को उसने वापस भी ले लिया, ही रेनेग्ड ऑन दैट चार्टर. अच्छा, the British felt that Jahangir would only be convinced if they are able to prove their naval superiority over the Portuguese through a show of power. Therefore, naval battles were fought, Dabol and Diu, 1609-1610, and finally Jahangir allowed them to establish factories around Surat. So first British factory was at Surat in the वेस्टर्न कोस्ट, राइट, अंडर द मुगल्स. फिर उसके बाद अराउंड सूरत कुछ और फैक्ट्रीज भी इमर्ज हुई, एंड दीज वर द इनिशियल फैक्ट्रीज जो कि वेस्टर्न कोस्ट पर एस्टैब्लिश हुई थी. चिकाकोल, दैट इज श्रीकाकुलम, एंड त्रिनिचपोली, ऑल्सो नोन एज तिरुचिरापल्ली, डीप साउथ में है, कोरोमंडल कोस्ट पे है. यहाँ पे ब्रिटिश का इन्फ्लुएंस काफी देर में जिसने इसमें तुक्का लगाने की कोशिश करी होगी, थोड़ा आधी अधूरी सॉल्व करने की कोशिश करी आंसर. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन. अगेन दिस इज अ क्वेश्चन जो कि क्रोनोलॉजी से रिलेटेड है, एंड यहाँ पे यूपीएससी ने कुछ कंफ्यूजिंग ऑप्शंस दिए हुए हैं जो कंफ्यूजिंग परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस बनते हैं ऑप्शंस को लेकर के. बट अगेन, अगर इफ यू हैव एन ओपन माइंड, खुला दिमाग लेकर के, कान आँख खुले हुए हैं, यू हैव कंप्लीट कंट्रोल ऑफ योर सेंसेस इन द एग्जाम, देन यू मे बी एबल टू सॉल्व दिस. तो क्वेश्चन है, फ्रॉम द डिक्लाइन ऑफ द गुप्ता टिल द राइज ऑफ हर्षवर्धन इन द अर्ली 7th सेंचुरी, Which of the following kingdoms were holding power in northern India? So Guptas started declining from about the middle of the 5th century. Skand Gupta was the last of the great imperial Guptas. His reign ended in 457 CE. Right? Harshvardhan came onto the scene in 606 CE. So ये टाइम पीरियड हमको सबसे पहले पता होना चाहिए इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए. अब ऑप्शंस पूछे गए हैं, ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, गुप्ताज ऑफ मगध, राइट? तो एक जहां पे आप बोल रहे हैं कि गुप्ताज डिक्लाइन हो गए हैं, एंड हर्षवर्धन के इमर्जेंस तक कौन कौन सी डायनेस्टीज वहां पे रूल कर रही थी. देखो, गुप्ताज का जो पीरियड है, इट बिगिंस फ्रॉम 319 CE एंड गोज अप टू 550 CE. The last Gupta ruler was Budhagupta, Vishnu Gupta. Right. And after the power of Gupta, the
empire started to build the British power base. That was again. Later Guptas को हम दो branches में देखते हैं. One of them continued to rule over Magath and another sister branch of the Guptas established their rule over Malwa region. Right? So second option है the Parmars of Malwa. They were a later dynasty. बाद इमर्ज हुए हरियाणा द पुष्यभूति डायनेस्टी हैड इमर्ज्ड राइट द पुष्यभूतीज को वर्धन डायनेस्टी दिस इज द डायनेस्टी व्हिच हर्षवर्धन बिलोंग टू तो सेकंड वाला गलत है फर्स्ट एंड थर्ड आर करेक्ट राइट इवन इफ यू आर अवेयर ऑफ ओनली दीज इवन देन यू कैन यू कुड हैव सॉल्व दिस क्वेश्चन बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं Mockeries of Kannauj. So the Mockeries were contemporaries and allies of the Pushyabhutis of Thanesar. So, for example, the sister of Harshvardhan had been married to the Mockery King Grihavarman of Kannauj, and it was due to the crisis within that kingdom that gave an opportunity for Harshvardhan to carve out a new empire. He shifted his capital from Thaneshwar to Kannauj after unifying these two kingdoms and built an empire. Yadavas of Devgiri, to Deccan Valley region mein, Devgiri aur Daulatabad wale region mein, Yadavas were ruling. So this is correct, but they were a later dynasty. ठीक है, यादवाज आप को अगर पता हो तो rulers such as Alauddin Khilji and Muhammad bin Tughlaq, they had destroyed the Yadavas. So they were not a part of this whole equation. Maitrikas of Vallabhi were also part of this one only. Well, in fact, Harshvardhan had defeated the Maitrika king of Vallabhi known as Devpal the II, I think his name was, or something of that sort, in 630 CE. So the correct answer is 1, 3, 4, and 6. All right. Achha, Maitrikas in the Gujarat region, in Vallabhi region, Mockeries in Kannauj region, that is the Yamuna Ganga Doab region, the Guptas in Magadh, Guptas in Malwa also, and further towards the east, we had the God Kingdom of Shashank, right? Pushyabhutis were there in Thaneshwar. In Kashmir, we had the Muktapeda dynasty during this period, and in the northeast, we had the Kamrup Kingdom, right, of the Varman dynasty. All right, so these were the successors of the Gupta Empire during this period when the empire started to decline. The answer is 1, 3, 4, and 6. Agla question. Again, this is a question from a very obscure fact of history. Portuguese travelers Vijayanagar period mein kai sare aaye, such as Domingo Pays, Fernando Nunes, Duarte Barbosa, etc. And Nunes visited India from 1536 to 37 CE. Right, he came to India when Krishnadev Raya was ruling over Vijayanagar. He stayed in the Vijayanagar Empire for about 1 year, and he has left rich details about the Vijayanagar Empire, its polity, its economy, the system of feudal administration known as the Nayaka system or the Nayankar system. He has also talked about the position of women. He says that women enjoyed a position of high social prestige. He further informs us that women were highly educated and cultured. He tells us that they were engaged in a number of occupations. He says that the Vijayanagar army had a contingent of women soldiers also. He further informs us that one of the body of troops responsible for protecting the person of the king, that is the royal bodyguards of the king, one of those contingents was formed entirely by women. So they also served as royal bodyguards. He
He further tells us that women astrologers were also in vogue. And astrology से related है fortune telling. तो fortune telling तो सूट saying भी आ सकता है. Because women were involved in the martial tradition, it is easy for us to assume कि वो wrestling में भी participate करती होंगी. Soldiers थी तो wrestling में भी participate करती होंगी. अब ये बाकी सारी चीजें कर रही हैं, they're highly educated, तो then we can safely assume that they were also in accounting. हाँ, हो सकता है that some of you might not want to take this risk कि इसमें सारे mark करने चाहिए, were there women accounting people or not, तो उनको it is better that they should leave this question. For the other more adventurous candidates, जिनको बाकी questions उनके हो सकता है जितना aim करके आ रहे हूँ उतना नहीं बन रहे हूँ, it is safer to take this risk और यहाँ पे 1, 2, 3 and 4 सारे options आप mark करके आ जाएं. अच्छा, इससे हमको एक चीज और पता लगती है. देखो, विजयनगर एम्पायर से हर साल एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑलमोस्ट इनवेरिएबली या तो विजयनगर से या बहमनी किंगडम से एक ना एक क्वेश्चन आता ही आता है प्रीलिम्स में. लेकिन पहले जो है क्वेश्चंस काफी आसान होते थे. फॉर एग्जांपल पूछा जाता था विजयनगर जो साइट था, इट इज लोकेटेड इन प्रेजेंट डे विच रीजन, राइट? तो इतना सिंपल सा सवाल पूछा गया था. फिर एक बार क्वेश्चन आया था दैट हु वर द फाउंडर्स ऑफ द विजयनगर एम्पायर. Once there was a question about the dynastic chronology of the Vijayanagar Empire. ये जो question है about travelers, इस तरह के questions हमको अभी तक GS के context में नहीं देखने के लिए मिल रहे थे. But now the UPSC has started asking these questions. से दो चीजें हमको समझ में आती हैं. One, the level of difficulty is going to increase and the cutoff is going to decrease. Second is that आप ये भी ध्यान में रखिएगा दैट द यूपीएससी इज ट्राइंग टू डिस्करेज ब्लाइंड मार्किंग ऑफ द आंसर्स. कि अगर आपको करेक्ट इंफॉर्मेशन पता है तभी आप इसके आंसर को अटेम्प्ट करिए, अदरवाइज इट इज बेटर दैट यू शुड लीव इट. तो यूपीएससी इज गोइंग फॉर मोर एंड मोर स्पेसिफिसिटी एंड इन डेप्थ नॉलेज. तो नॉट ओनली शुड यू प्रिपेयर vertically, that means in depth, but also extensively. तो horizontal और vertical preparation को आपको integrate करके चलना पड़ेगा. Next question. With reference to Madanapalle of Andhra Pradesh, which one of the following statements is correct? अब ये सवाल UPSC ने सीधे class 6 की NCERT से lift किया हुआ है. Right, रविंद्रनाथ टैगोर का जो translated national anthem है from Bengali to English, that in the form of a neat little diagram उस किताब में मिलता है, और उसके अंडर जो लिखा हुआ है वहां पे उसमें साफ लिखा हुआ है that मदनपल्ले में रविंद्रनाथ टैगोर ने 1919 में ट्रांसलेशन किया था. सो फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर पता है तो ठीक, किताब पढ़ी है और पढ़ी हुई तो आपसे हो जाएगा, अदरवाइज इट वुड बी वन ऑफ दोस डिफिकल्ट क्वेश्चन. अगेन ये संग्रह भी नहीं और रॉकेट साइंस का एक जैसे लेना नहीं है. बुहम वाज अ रीजन, यहाँ पे लोग केव्स में अंडरग्राउंड पिट्स में रहा करते थे. रॉकेट श्राइन्स आर द रेमिनेंट्स ऑफ अ मच एडवांस्ड कल्चर, राइट? रॉकेट श्राइन्स हमको देखने के लिए मिलती हैं मौर्यन पीरियड से, पल्लव के पीरियड से, गुप्ताज के पीरियड से, राष्ट्रकूटाज के पीरियड से. इट वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल फॉर दीज न्यूलिथिक कम्युनिटीज to carve out rock cut shrines. तो इनका यहाँ से कोई लेना देना नहीं है, right? Second question, second option है चंद्रकेतुगढ़ and terracotta art. So अगर आप class 8 की NCERT उठाकर देखते हैं, so you have beautiful representation of the terracotta art of Bengal. वहाँ पे चंद्रकेतुगढ़ का नाम आपको बार-बार देखने के लिए मिल जाएगा. तो अगेन बहुत सिंपल कोरिलेशन है, इसमें कोई बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है. थर्ड, गणेश्वर एंड कॉपर आर्टिफैक्ट्स. तो जब हम हरप्पन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ते हैं, वी फाइंड दैट द हरप्पन्स ऑब्टेन्ड मोस्ट ऑफ देयर कॉपर फ्रॉम द खेतरी माइंस लोकेटेड इन प्रेजेंट डे
राजस्थान इन खेतरी माइंड्स के अराउंड एक लोकल कैल्कोलिथिक कल्चर भी फ्लरिश करता था, नोन एज दी गणेश्वर जोधपुरा कल्चर, विच यूज टू ट्रेड ओपनली विद दी हरप्पन्स। ये कॉपर कॉइन्स, कॉपर ओर एंड कॉपर टूल्स हरप्पन्स को सप्लाई करते थे, एंड दे रिसीव्ड अ नंबर ऑफ अदर थिंग्स इन रिटर्न। बार सिस्टम के ये साइड को कंडक्ट करते थे। सो द थर्ड ऑप्शन इज ऑल्सो करेक्ट। करेक्ट आंसर इज 2 और 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये क्रोनोलॉजी वाला क्वेश्चन है, अगर थोड़ा ध्यान लगा के पढ़ते तो प्रॉब्ली ये आंसर आप सॉल्व कर सकते, क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते थे। क्वेश्चन ऑप्शन और सॉरी स्टेटमेंट वन, इट वाज ड्यूरिंग द रेन ऑफ इल्तुतमिश दैट चिंगिस खान रीच द इंडस इन परस्यूट ऑफ द फ्यूजिटिव ख्वारिज्म प्रिंस। तो देखो, सबसे पहले तो थोड़ा बहुत आपको मंगोल और फारसी हिस्ट्री का ज्ञान होना चाहिए। तो चिंगिस खान रोज टू पावर इन प्रेजेंट डे मंगोलिया अराउंड द बिगनिंग ऑफ द 13th सेंचुरी, राइट? सो 1205 1206 के अराउंड, एंड फ्रॉम देयर ही स्टार्टेड एक्सपैंडिंग इन ऑल डायरेक्शंस। ग्रेजुअली ही केम इन कॉन्टैक्ट विद द इस्लामिक वर्ल्ड। अब सेंट्रल एशिया और पर्शिया के रीजन में एक बहुत पावरफुल इस्लामिक किंगडम, एम्पायर का आई शुड से इमर्जेंस हुआ था, नोन एज दी ख्वारिज्मी एम्पायर, राइट? ही केम इन टू कॉन चिंगिस खान केम इन टू कॉन्फ्लिक्ट विद दी ख्वारिज्मीज ओवर सम इकोनॉमिक डिस्प्यूट्स, एंड उसके बाद ही यूज दिस एज अ जस्टिफिकेशन टू इन्वेड समरकंद, समाना एटसेट्रा, रेज देम टू द ग्राउंड एंड फोर्स्ड दी रॉयल फैमिली टू फ्ली फ्रॉम समरकंद। समरकंद वॉज दी कैपिटल। दी किंग वेंट टूवर्ड्स बगदाद एंड हिज सन हुज नेम वॉज जलालुद्दीन मांगबरनी स्टार्टेड कमिंग टूवर्ड्स इंडिया। ही क्रॉस द रिवर इंडस, वॉन्टेड टू कम टूवर्ड्स दिल्ली, लेकिन उस समय इल्तुतमिश रूल कर रहा था इंडिया के ऊपर, दिल्ली के ऊपर, एंड जब उसको ये पता लगा कि दैट मांगबरनी इज कमिंग एंड बिहाइंड हिम चिंगिस खान्स आर्मी इज ऑल्सो कमिंग, तो ही सिंपली सेड कि आई डोंट थिंक इंडिया क्लाइमेट इज सूटेबल फॉर यू डियर प्रिंस, यू शुड गो बैक टू वेयर यू केम फ्रॉम। दिस वॉज अ वेरी डिप्लोमैटिक थिंग दैट वी आर नॉट रेडी टू गिव यू एनी रेफ्यूज बिकॉज वी डोंट वॉन्ट टू गिव एन अपॉर्चुनिटी और एक्सक्यूज टू चिंगिस खान टू इन्वेड इंडिया, एंड दस ही वॉज एबल टू प्रिवेंट द मंगोल इन्वेजन ऑफ इंडिया अंडर चिंगिस खान। सो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट, इट वॉज ड्यूरिंग द रेन ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक दैट तैमूर ऑक्यूपाइड मुल्तान एंड क्रॉस द इंडस। तो मोहम्मद बिन तुगलक एंड तैमूर आर नॉट कंटेम्प्रेरीज ऑफ ईच अदर। मोहम्मद बिन तुगलक रूल्ड फ्रॉम ruled over the Sultanate from 1325 to 13, sorry, 51, and Taimur invaded India and sacked Delhi in 1398. So almost 50 years का difference था दोनों के बीच में। The ruler of Delhi when Taimur came to and sacked Delhi was Nasiruddin Mahmud Tughlaq, a very distant relation of Muhammad bin Tughlaq, right? So not Muhammad bin Tughlaq. The second statement is incorrect. Third statement, it was during the reign of Dev Raya the second of the Vijayanagar Empire that Vasco da Gama reached the coast of Kerala. So Vasco da Gama kab India pahuncha? Calicut mein pahuncha? Isko pata hai? 1498. Ab Dev Raya the second was ruler of the Vijayanagar Empire from 1424 to 46. Again, the dates don't line up. So second and third statements are incorrect. Only first statement is correct. All right. Acha. Agla statement. Consider the following statements. Agla question. So Saint Francis Xavier ke upar hai. Saint Francis Xavier was one of the founding members of the Jesuit order. So Jesuit order jo hai, it was one of the missionary orders of Catholicism. Iske jo members hote the, they used to travel all across the world to spread the message of Christianity and to spread the Christian faith. इनका काम होता था कि नई नई जगहों पर जा करके वहां के जो नेटिव पॉपुलेशन है उनको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दें।
राइट, बाय डिफरेंट मीन्स, कुछ को परसुएशन के थ्रू, सम बाय फोर्स, सम बाय इंड्यूसमेंट. हो सकता है अगर कोई ट्राइबल कम्युनिटी है, सो यू नीडेड ओनली टू कन्वर्ट द ट्राइबल चीफ एंड द रेस्ट वुड फॉलो. राइट, सो ये होता था. तो दीज वर द जेसुइट ऑर्डर्स एंड सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर वॉज वन ऑफ इट्स फाउंडिंग मेंबर्स. सो फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है. सेकेंड स्टेटमेंट, सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर डाइड इन गोवा एंड चर्च इज डेडिकेटेड टू हिम देयर. तो जो लोग गोवा जाते रहते हैं कई बार, तो दे वुड हैव बीन टू द बॉम जीसस बेसिलिका. राइट, दिस इज अ चर्च दैट इज डेडिकेटेड टू हिम, गोवा में बना हुआ है, इट इज अ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज नेटवर्क साइट एंड वर्ल्ड हेरिटेज साइट नेटवर्क एंड इट इज इट ऑल्सो हैज अ कॉफिन इन विच द मम्मीफाइड रिमेन्स ऑफ सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर आर फाउंड. तो उनका सार्कोफेगस भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा. लेकिन दिस स्टेटमेंट इज स्टिल इन बिकॉज सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर नेवर डाइड इन गोवा, ही डाइड इन चाइना एंड हिज बॉडली रिमेन्स वर ब्रॉट एंड इंटर्ड एट दिस न्यूली बिल्ट चर्च एट गोवा. सो सेकेंड स्टेटमेंट इस वजह से गलत हो जाता है बिकॉज ही डिड नॉट डाई ओवर दियर. राइट, थर्ड स्टेटमेंट इज करेक्ट. हर साल इन सेलिब्रेशन ऑफ सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर गोवा में एक मेजर फीस्ट होता है इसी चर्च के अराउंड. राइट, सो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, सेकंड वन इज इनकरेक्ट. अब दिस इज वन ऑफ दोज ऑब्सक्योर फैक्ट्स इन हिस्ट्री कि आपको सेंट फ्रांसिस एक्सेवियर के बारे में ऑलमोस्ट सब कुछ पता है तो भी हो सकता है आपका यह क्वेश्चन गलत हो जाए. राइट, क्योंकि यू आर नॉट अवेयर कि उनकी डेथ एक्चुअली गोवा में नहीं हुई है, चाइना में हुई है एंड हिज बॉडी हैज बीन ब्रॉट एंड प्लेस्ड इन गोवा. राइट, सो अगेन दिस इज वन ऑफ द रीजंस व्हाई दिस ईयर इज क्वाइट डिफिकल्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, विद रेफरेंस टू द हिस्ट्री ऑफ एंशिएंट इंडिया व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज और आर करेक्ट. तो ये क्वेश्चन जो है ये प्रॉपर्टी लॉ से रिलेटेड है एंड दिस इज अगेन वन ऑफ दोज क्वेश्चंस जो कि काफी स्पेसिफिक एरियाज या फिर स्पेसिफिक स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स को ही इसका जवाब पता होगा. मोस्ट ऑफ द जीएस स्टूडेंट्स प्रोबेबली विल नॉट बी अवेयर ऑफ दिस क्वेश्चन. तो क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, मिताक्षरा वॉज द सिविल लॉ फॉर द अपर कास्ट एंड दया भाग वॉज द सिविल लॉ फॉर द लोअर कास्ट. राइट, अब इंडिया में कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि अपर और लोअर कास्ट के लिए अलग अलग लीगल कोड्स बनाए गए हों. सेकेंड थिंग, मिताक्षरा एंड दया भाग वर नॉट सिविल लॉज, ये केवल सिविल लॉ के एक छोटे से पोर्शन को कवर करते थे, दैट इज प्रॉपर्टी लॉ और इनहेरिटेंस लॉ. राइट, एंड थर्ड, यहाँ पे जो डिस्टिंक्शन है वो रीजनल देखने के लिए ज्यादा मिलेगा, ऑर्थोडॉक्स एंड इज एप्लीकेबल टू अ लार्ज मेजॉरिटी ऑफ इंडिया. यहाँ ये वाला लॉ, ये वाला लीगल कोड अप्लाई किया जाता था. दया भाग वॉज लिमिटेड टू इवन नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया एंड पंजाब. दया भाग सिविल कोड जो है या प्रॉपर्टी कोड जो है ये आपको बंगाल वाले रीजन में, असम वाले रीजन में और पंजाब वाले रीजन में देखने के लिए ज्यादा मिलता था. सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, मिताक्षरा सन्स कैन क्लेम द राइट टू द प्रॉपर्टी ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ द फादर, ये सही. एज सून एज अ सन इज बॉर्न ही बिकेम अ पार्ट और ही बिकेम इनहेरिटेंस और ही हैड अ राइट नॉट ओनली ऑन अक्वायर्ड प्रॉपर्टी ऑफ हिज फादर ऑल्सो द एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी ऑफ हिज लीनेज ऑफ हिज हाउस होल्ड. सेकेंड पार्ट क्या है स्टेटमेंट, दया भाग इट इज ओनली आफ्टर द डेथ ऑफ द फादर दैट द सन्स कैन क्लेम टू द प्रॉपर्टी. सो दिस स्टेटमेंट has correctly defined both these different systems. So second statement is correct. Pehla galat tha. Third statement, the Mitakshra system deals with matters related to the property held by male members only of family, whereas Daya Bhag system deals with the matters related to the property held by both male and female members of the family. So sabse pehle bata dun ki female members ke paas केवल और केवल स्त्री धन होल्ड करने का राइट होता था. स्त्री धन
is that kind of movable property which a new bride receives at the time of her wedding in the form of maybe some heirlooms, some ornaments, some clothes, some cash, etc. Right? Women were generally denied the right to ancestral property or family property. So unko ye right nahi milta tha. Ha, Deya Bhag system mein ek specification tha that if a person dies without leaving any male children, then his widow got to inherit the property. And this was one of the main reasons, kyunki ye Deya Bhag system Bengal mein sabse zyada apply hota tha. Became a major reason कि जब बंगाल में जमींदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया एंड लैंड बिकेम अ वेरी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रिसोर्स. और कई बार ऐसा होता था कि जमींदार की डेथ हो जाती थी यंग एंड डिड नॉट हैव एनी नेचुरल बॉर्न हेयर्स, तो वुमेन वर फोर्स टू कमिट सती बिकॉज हिज अदर रिलेटिव्स वर ऑलवेज आइंग हिज प्रॉपर्टी. राइट, तो सती का दया भाग सिस्टम के साथ ये एक लिंक आपको देखने के लिए मिलता है. लेकिन इट वुड बी इनकरेक्ट टू से कि दया भाग सिस्टम प्रोवाइडेड फॉर और कवर्ड द मैटर्स रिलेटेड टू प्रॉपर्टी हेल्प बोथ मेन एंड वुमेन. सो दिस इज आल्सो इनकरेक्ट. सो द करेक्ट आंसर इज बी, टू ओनली. सो आउट ऑफ द 20 क्वेश्चंस फॉर हिस्ट्री इन दिस ईयर, 10 हमने डिस्कस कर लिए हैं. द नेक्स्ट 10 आई विल बी कमिंग टू यू विद अदर वीडियो, अदरवाइज ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा. चलिए, थैंक यू फॉर योर टाइम. अब ये क्वेश्चंस आपको देख करके एक चीज समझनी होगी दैट आपको एक तो इंटरडिसिप्लिनरी करनी है, हिस्ट्री के साथ साथ ज्योग्राफी का भी ज्ञान होना जरूरी है. एंड इट इज इम्पॉर्टेंट कि आप मैप्स को साथ में पढ़ें, जो ओरिजिनल सोर्सेज हैं वहां से कई क्वेश्चंस आते हैं, तो एनसीईआरटी किताबें पढ़नी बहुत जरूरी है और उनमें डिटेल से पढ़ना बहुत जरूरी है. एक एक चीज जो एनसीईआरटी में लिखी हुई है दैट यू शुड बी कवरिंग एटलीस्ट वंस, क्योंकि उसमें से भी काफी ऑब्स्क्योर सोर्सेज से आपको फैक्ट पूछे जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल दैट मदन पल्ले वाला क्वेश्चन. राइट, अब जनरली अगर कोई स्टूडेंट पढ़ रहा होता है तो वो उसके अंदर बॉक्स के अंदर वो पढ़ सकता है, लेकिन उसके नीचे जो उसका डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है इट इज वेरी स्टूडेंट्स रीड दैट. लेकिन हम यूपीएससी वहां से भी क्वेश्चन उठा के बना रहा है. राइट, सो अब बाकी के क्वेश्चन के साथ मिलेंगे आपसे नेक्स्ट. थैंक यू.